एक्टिवा 60 जी है जी, मिसिंग है और स्टार्टिंग प्रॉब्लम है और एवरेज नहीं दे रही है। तो आप देख सकते हो पंचिंग है। तो अभी हम इसका एयर फिल्टर खोलने वाले हैं। एयर फिल्टर खोल के आपको दिखाते हैं इसकी मेन कारण क्या है इसका। ठीक है जी, जो भी है देखिए, सबसे मेन ज़रूरी इसी को चेक करना होता है एयर फिल्टर को, क्योंकि सब कुछ इसमें एडजस्टमेंट तो नहीं है कि आप एवरेज इसकी बढ़ा सकते हो घटा सकते हो, लेकिन हाँ जो इसका मेन प्रोसीजर है उसको हम ज़रूर चेक कर सकते हैं। तो देखिए हम फ़िल्टर खोल रहे हैं इसका। फ़िल्टर की हालत देखिए आप। ठीक है जी, तो ऐसी हालत होगी तो मान के चलिए एवरेज तो क्या, ये स्टार्टिंग में बड़ी दिक्कत करेगी। जैसे मान के चलिए आपके नाक के ऊपर ये चीज़ हम कपड़ा बांध दें और उसके ऊपर ऐसा लगा दें तो क्या होगा। तो इसी तरह है भैया, इसमें हवा नहीं लेता तो पेट्रोल से स्टार्ट रहता है। तो आप इस चीज़ों का ध्यान रखिए। तो 60 की मेन प्रॉब्लम स्टार्टिंग। और अभी हम क्या करेंगे, इसका एयर फिल्टर नया लगाने वाले हैं। नया नहीं लगाएंगे, हम इसमें मॉडिफिकेशन करेंगे। आपको भी दिखाते हैं क्या करना है इसमें। हमारे को यहाँ इसका एयर फिल्टर नहीं मिला है, तो हम इसमें एक जुगाड़ करने वाले हैं। जुगाड़ नहीं है, एक नंबर है, वो भी चलेगा, कोई चक्कर नहीं है इसमें। हम इसमें स्प्लेंडर गाड़ी का एयर फिल्टर लगाने वाले हैं, जो फोम वाला होता है। हम इसको काटेंगे, काट के इसमें फिट करेंगे। आपको दिखाते हैं। जब भी ये पेट्रोल से नहीं धोना, इसको भी और इसको भी कभी भी, क्योंकि ये पेट्रोल से धोने के बाद इसकी जो ताकत होती है ना, वो कटनी शुरू हो जाती है, एकदम ब्रिक ब्रिक पाउडर बनना शुरू हो जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसको शैम्पू से या सर्फ से, जो भी आप धो सकते हो, साबुन से धो के द्वारा इसको फिट करिए। तो बढ़िया एवरेज सब कुछ चलेगा। कोई ऐसी कोई स्टार्टिंग प्रॉब्लम या एवरेज की कोई दिक्कत आने वाली नहीं है आपकी गाड़ी में। तो आपके लिए टिप्स है, ट्रिक्स है। जब भी कोई ज़रूरत पड़े, ये नहीं मिल रहा है ओरिजिनल डालिए, बढ़िया बात है, लेकिन ये हालत नहीं होनी चाहिए इसमें। एक बार भी आ गया, पेट्रोल से धोया दोबारा फिट किया, नहीं चलेगा। ठीक है जी, नया लगाइए, नहीं तो ये लगाइए, जो भी वॉशेबल हो, दोबारा धुलाई करके दोबारा फिट करिए जा सके।
एवरेज का तो कमाल ही कर दो, एवरेज क्या देगी ये छोड़ ही दो बातें, एवरेज तो फुल देगी ये, इतनी होनी चाहिए, क्योंकि इसमें एडजस्टमेंट नहीं होती है, इंजेक्टर वाला सिस्टम है, तो इसमें बेवकूफ़ मत बनिए कि आपका ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। फिल्टर है वो, इसी की वजह से सारी एवरेज वगैरह इसकी कंट्रोल कर सकते हैं, उसी का ध्यान रखिए आप, जो भी बातों का है ध्यान रखिए। उसके बाद प्लग वगैरह साफ़ करिए, प्लग शॉर्ट नहीं होना चाहिए, और गाड़ी आपकी धुआं नहीं मारना चाहिए, जो जिसको बोलते हैं हम कि इंजन गर्म हो गया, जो स्मोक मार रहा है वाइट स्मोक, वो नहीं होना चाहिए। बाकी तो एवरेज की टेंशन मत लीजिए, गाड़ी एक नंबर होती है, 6G बढ़िया है, तो आप इस फिल्टर का ध्यान रखिए, ठीक है जी। चलिए साथ में इसका हम फिल्टर प्लग भी साफ़ कर देते हैं, ठीक है। प्लग थोड़ा कैप ज़्यादा टाइट लग रहा है, टाइट मत किया करो, कई बार टूट जाता है प्लग, तो ज़्यादातर मेरे को लग रहा है मिस्त्री भाई देसी यूज़ कर लेते हैं। तो देखिए कस्टमर के हिसाब से सब कुछ करना पड़ता है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है, हर तरह का कस्टमर नहीं होता कि बोलता है कि बढ़िया लगा दो, तो सब कुछ देखना पड़ता है भैया। फिर भी मैं तो कहूँगा भैया कुछ नहीं होता यार, 10-5 रुपये कम बच जाएंगे, लेकिन प्लग बढ़िया लगना चाहिए, ठीक है। तो प्लग लगा दिया करो, कहीं और से मार्जिन निकाल लिया करो आप, चेक कर लेते हैं बस इसका। तो मेरे को लग रहा है ठीक है, क्योंकि इसमें दिख रहा है कि पेट्रोल ज़्यादा खाने की वजह से ये होता, तो चलो कोई बात नहीं, एवरेज वगैरह इसकी डाला, लेकिन इसका गैप जब बहुत ज़्यादा है तो गैप थोड़ा कम कर देंगे हम, ठीक है। और ऊपर से प्लग को कर देंगे साफ थोड़ा सा, ठीक है। गैप इसका हमने कर दिया कम, हमारे को इतना आइडिया हो जाता है कि ठीक है गैप ठीक है, इसको हम कर देंगे फिट साफ करके। तो बस मेन पॉइंट था अपना सर्विस एयर फिल्टर के लिए, तो एयर फिल्टर हमने आपको दिखा दिया है, ये पड़ा है इसका एयर फिल्टर।